क्या आप जानते हैं कि भारत में पानी में रहने वाले जीवों की विविधता बहुत अधिक है। यहाँ मीठे पानी, खारे पानी और समुद्र में रहने वाले कई प्रकार के जीव पाए जाते हैं। मीठे पानी में रहने वाले जीव वाटर कोबरा, धामन कछुए, जेलीफिश, रोहू, डॉल्फिन, ऑक्टोपस, मेढक, जलचरों का पारिस्थितिकी तंत्र में बहुत बड़ा योगदान है। गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों में डॉल्फिन जैसे जीव भारत की जैव विविधता का प्रतीक है। पानी में रहने वाले सांप, कछुए और मगरमच्छ जैसे शिकारी पारिस्थितिकी तंत्र को संतुलित रखते हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों।